हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू द चैनल। सो आज की इस ब्यूटीफुल वीडियो में हम अपने हीरो प्रोडक्ट के बारे में बताएंगे। और आज का जो हीरो प्रोडक्ट है दैट इज फॉरएवर एलो टर्म। जी हाँ, ये एक ऐसा ज़बरदस्त प्रोडक्ट अभी रिसेंटली लॉन्च है फॉरएवर का, जिसकी दो मेन इंग्रेडिएंट्स, एक टर्मरिक और दूसरा एलोवेरा जेल है। जी हाँ, इसकी जो सबसे बेहतरीन प्रॉपर्टी जो मैं आपको बताना चाहता हूँ वो है कि आप एंटी बैक्टीरियल है, ये एंटी फंगल है, ये एंटी ऑक्सीडेंट है और एंटी इन्फ्लामेटरी प्रॉपर्टीज इसकी हैं। ठीक है, ये जर्म्स को फाइटर करता है, जर्म्स फाइटर भी इसको बोल सकते हैं हम। ठीक है, और ये ग्लोबली पेटेंटेड है, जिसे आप यहाँ पे देख सकते हैं, ये ग्लोबली पेटेंटेड है। इसके अलावा इसकी रेसिपी और कोई कंपनी कॉपी नहीं कर सकता। ठीक है, इसकी जो सबसे बेहतरीन बात मुझे लगती है, पहले मैं आपको खोल के दिखाता हूँ ये होता कैसे है। ठीक है, तो जैसे ही आप इसको खोलेंगे तो इसके अंदर इस तरह से 10 लॉन्जेस आती हैं और इसके साथ इसका पूरा वॉक थ्रू भी आता है कि कैसे आप इन सारी लॉन्जेस को यूज़ कर सकते हैं। पूरा इसमें परफॉर्मा बताया गया है कि आप कैसे, आप इसको जरूर पढ़ें, जब आप इसको मंगाएं तो आप इसको जरूर पढ़ें, इसमें बताया गया एक्चुअल चीज़ें कैसी होती हैं। ठीक है, इसकी एक टैबलेट, जी हाँ, इसकी एक टैबलेट के अंदर इतनी पावर है जितनी कि 30 ग्लास टर्मरिक दूध की। जी हाँ, हल्दी वाले दूध का एक गिलास इंटू 30 कर लो, उसका एक लॉन्जेस की जगह इसकी पावर होती है। ठीक है, तो ये मुझे बहुत अच्छी लगती है। कफ एंड कोल्ड के लिए रिलीवर होता है ये, है ना, और ये बहुत इजीली आपके ब्लड में डिजोल्व हो जाती है, बहुत एनर्जेटिक फील आपको कराती है। ये एक तरह से माउथ फ्रेशनर की तरह भी आप इसको यूज़ कर सकते हो। ऑरल हाइजीन के लिए इसको बहुत अच्छे से यूज़ कर सकते हो। ब्लड की प्योरिफिकेशन के लिए आप इसको यूज़ कर सकते हो। बीपी कंट्रोल के लिए भी आप इसको यूज़ कर सकते हो। और आपके जो डाइजेशन है वो उसको भी इम्प्रूव कर सकते हैं, क्योंकि इसके अंदर टर्मेरिक एज वेल एज हल्दी एज वेल एज एलोवेरा के गुण हैं। आप इसको ऐसे देख सकते हैं, ये 10 टैबलेट्स आती हैं। ठीक है, सो बहुत अच्छा प्रोडक्ट है। अगर आप अपने बच्चों को भी देना चाहोगे, अगर आपके मुंह से स्मेल आती है, ओरल हाइजीनिक आप चाहते हो, तो आप डेफिनेटली आप इस प्रोडक्ट को यूज़ कर सकते हैं। बहुत अच्छा है, एंटी बैक्टीरियल है, सबसे बढ़िया बात है, एंटी फंगल है, एंटी ऑक्सीडेंट है, स्किन के लिए भी बहुत अच्छा प्रोडक्ट है। आप इसको डेफिनेटली इसको यूज़ कर सकते हो, कहीं भी आप इसको कैरी कर सकते हो। आपके फर्स्ट एड बॉक्स में ये डेफिनेटली होना चाहिए। ठीक है, अब मैं बताता हूँ आपको, ये इसका बॉक्स ऐसे दिखता है। ठीक है, इसका बॉक्स भी आप ऐसे देख सकते हैं। अलॉन्ग विद दैट इसमें शुगर वगैरह की क्वांटिटी बिल्कुल नहीं होती, तो ये बिल्कुल प्योर ओरिजिनल नेचुरल टर्मेरिक कि ये मान के चलते हैं बिल्कुल हल्दी खा रहे हैं, ऐसा लगता है बिल्कुल जब भी आप इसको खाओगे तो। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें हैं, आप इसको ऐसे यूज़ कर सकते हैं। अलॉन्ग विद दैट अगर आप जानना चाहते हो ये प्रोडक्ट ओरिजिनल कैसा दिखता है, तो देखिए, सबसे बढ़िया ओरिजिनल प्रोडक्ट जानने के लिए इसका ये बारकोड होता है। ये अगर बारकोड है और बिल्कुल ठीक ठाक दिख रहा है, दैट मीन्स ये प्रोडक्ट ओरिजिनल है। आप इसको स्कैन करके भी कर सकते हैं। और अगर आप इस प्रोडक्ट को अपने घर बैठे मंगाना चाहते हैं, इसको एक बार यूज़ करना चाहते हैं, अपने पेरेंट्स को यूज़ कराना चाहते हैं, अपने हबी अपनी वाइफ को यूज़ कराना चाहते हैं, अपने चिल्ड्रंस को यूज़ कराना चाहते हैं, क्योंकि प्रोडक्ट बहुत अच्छा है, इम्यूनिटी बूस्टर है, कफ एंड कोल्ड में बहुत अच्छा है ये। अगर आप दवाई नहीं खाना चाहते, अगर आपको खांसी बुखार नज़ला जुकाम है, तो आप इसको एक भी अगर आप इसको यूज़ करेंगे तो बहुत अच्छा रहेगा। आप इसको फ्रिज में रखो, जिससे कि ये पूरा एक टॉफ़ी की तरह बन के आपके हाथ में आ जाए जब आप इसको निकालो। ठीक है, सो अगर आप इस प्रोडक्ट को लेना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी नंबर है, और आप स्क्रीन पे भी नंबर दे सकते हैं। आप डेफिनेटली हमसे कांटेक्ट करिए, हम आपको इसकी सारी इन्फॉर्मेशन देंगे कि किस तरह से आप इस प्रोडक्ट को यूज़ कर सकते हैं और एक बहुत अच्छे हेल्दी एनवायरनमेंट अपने लिए, अपने माउथ के लिए, अपने ओइसोफेगस के लिए, अपने गले के लिए बहुत अच्छे से इस प्रोडक्ट को यूज़ कर सकते हैं, और बहुत सारे इसके बेनिफिट्स आप ले सकते हैं। सो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी लिंक है, स्क्रीन पे भी नंबर है, आप डेफिनेटली हमें फ़ोन करके ऑल ओवर इंडिया डिलीवरी आपके डोर स्टॉप तक इस प्रोडक्ट को हम पहुँचाएंगे, और फ्री कंसल्टेंसी भी आपको डेफिनेटली देंगे। सो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय, टेक केयर एंड टेक दिस फॉरएवर एलो टर्म टू योर होम।